Bande Guru Pada Dandam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhum Bande Nitta Ananda Sahoditam Sri Nanda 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 Bande Radhika Charuna Dayam Gopi Jano Samayuktam Binda Banam Manoharam Vāñcha-kalpa-taru-vasya-kipā-sindhu-vivacha Patitānaṁ-pāvune-bhava-iṣṇa-vibhyo-namo-namaha Mūkaṁ-karoti-vācālaṁ-pangunglaṁ-haitikirin Yat-kipātam-haṅga-bandhe-paramānanda-mādhavam Vṛndhā-vaitu-sidhe-vai-piyā-vai-kesa-vasya-ca Shna Bhakti Pade Devi Sattva Vattvai Namo Namah Narayana Namaskritta Naranchaiva Narottamam Devim Saraswatiṃ Vyasam Tato Jayo Mudire Sankirtane Krishna Kathopadesha Gauriya Patrasya Prakasanecha Sadanurakta Guru Bhakti Yukto Bhakti Pramodaksha Jagodvarunu Deyam Sada Paribhavagnam Avishtaduham Tethas Padam Siva Virenchenutam Saranyam Vita Tiham Ponotopal Bhavad Dipotam Bande Mahapurushate Charuna Ravindam Yat Pada Pallavana Kachandavani Chatai Bhispuriji takimapigabhavadushvadarshi Purunanuragara sasagara saramurthi Saradhikami kada kipam karoshi Sri Krishna Chaitanya Prabhunitananda Siyadvaita gadadhara sivasadihi gaura bhakta binda Sri Krishna Chaitanya Prabhunitananda Siyadvaita Gadadhara Sivasadihi Gaura Bhakta Binda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Ram Ram Hare Hare Ajanu Lambita Hujau Kanuka Bodhatu Sankirtanai Kapitaro Kamala Yotaksho Visham Baro Dijabaro Jugadhar Mopalo Bande Jagat Priyakaro Karuna Bhataro Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Namami Gange Tava Pad Pankajam, Sura surair bandito diparupam Bhuktin cha muktin cha dada sinitam Bhavanurupena sada naranam Ganga taranga ramaniya jata kalapam Gauri nirantara vibhushi tobam bhagam Narayano Priyamanangamadapuharam Varanasipurapati Bhajavishanatham Vagisa Jushvabadane Lakshmir Jasracha Bhakshashi Yasyastehide Sambhihir Tvam Nishingamaham Bhaje Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare,
Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Anadi Nidanam Brahmo, Sabda Tattvam Jadaksharam, Nivartate Artho Bhavena, Pakriya Jagato Yataha. Anadi Nidanam Brahmo, Sabda Tattvam Jadaksharam, Nivartate artho bhavena pakriya jagato yataha. Gaudiya Goshtipati, Srisila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Jagar Prabhupada ji ne bataye, jab tak mayavad vichar jagat mein prakot rahe, tab tak shuddha bhakti ka puchar sambhav nahi hai. Gaudiya Goshtipati, Srisila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Jagar Prabhupada Jagat Guru Ji ne bataye, jab tak is jagat mein mayavad ka vichar prabal rahe, tab tak shuddha bhakti ka puchar sucharu roop mein hona sambhav nahi hai. Kyunki mayavad vichar aam aadmi ko bahut acha lagta hai. मायावाद विचार आम आदमी को बहुत अच्छा लगता है. क्यों? क्या कारण है? बोले मायावाद में सेवा बोल के कोई विषय है नहीं. कौन तकलीफ करे, रसोई करो, अर्चन करो, हरि कथा बोलो, पागल है? आराम से रहो, खाओ पियो, जियो, एंजॉय योरसेल्फ, दैट इज अवर लाइफस्टाइल. ये हमारा जिंदगी का लाइफस्टाइल बन गया. खाओ पियो जियो और नरक में जाओ और कोई चिंता नहीं. संपूर्ण रूप से सेवा भाव वर्जित अवस्था को मायावाद बोला जाता है. भक्ति विचार में, शुद्ध भक्ति सिद्धांत विचार में, भक्ति भक्तो भगवान तीनों का इटर्नल एग्जिस्टेंस माना गया, नॉट माना गया, इट इज सिद्धांत. भक्ति भक्तो और भगवान तीनों का स्थिति माना गया. लेकिन मायावाद में भक्ति भक्तो भगवान तीनों का कोई स्थिति का कोई वैल्यू नहीं है. हाँ, हो सके In the beginning, शुरुआत में मायावादी लोग शिकार करते हैं. कैसे शिकार? जैसे पुतली को शिकार करता है ना, पुतली जानते हो, डॉल डॉल. जैसे पुतली को लेकर बच्चा लोग खेलता है, एक पुतली जैसे पुतली को लेकर बच्चा को सुलाता है, दूध पिलाती है बच्चा सब. दोज आर मायावादी, दे आर ऑल्सो गोइंग टू एक्सेप्ट भक्ति भगवान, भक्ति भक्तो भगवान का अपारेंट एग्जिस्टेंस, इटर्नल एग्जिस्टेंस, नित्य इसका जो स्थिति है ये मानते नहीं. साधो का नाम हितार्थायो ब्रह्म रूप कल्पना. यदि अगर संस्कृत का ज्ञान न भी हो, यदि अगर संस्कृत का ज्ञान न भी हो, फिर भी विथ फुल अटेंशन, इफ यू कैन हियर मी, इफ यू कैन हियर मी विथ फुल अटेंशन, यू कैन रियलाइज, आई प्रॉमिस यू. ध्यान दे बात को. साधु का नाम हितार्थायो ब्रह्म रूप कल्पना. क्या बताया? साधो का नाम, अगर संस्कृत नहीं भी जानते हो, साधो का नाम जो साधन के लिए, साधक के लिए, साधकों, साधकों के लिए, आई बात समझ में, साधकों को लिए एक ब्रह्मरूप माना गया. वाई वाई वाई? भले फॉर द टाइम बीइंग, नहीं तो कंसेंट्रेशन बैठता नहीं. आई बात समझ में? यू कैन नॉट कंसेंट्रेट, बस इसलिए. साधु का नाम हितार्थायो,
हम जो ब्रह्मो हैं ये विचार को कंसेंट्रेट करने के लिए आई नीड सम टारगेट इन माई फ्रॉन्ट सो दैट फर्स्ट ऑफ ऑल आई कैन कंसेंट्रेट हियर देन ऑनवर्ड आई कैन गिव एग्जाम्पल एक उदाहरण दे दे चमत्कार उदाहरण आपका दिल में बैठ जाएगा एक उदाहरण दे रहे महाभारत से तुरंत आप समझ जाओगे द्रोणाचार्य जी कौरव और पांडवों को अश्वशिक्षा का गुरु यू नो इट ना जानते हो ना हाँ इतना ही काफी है पंच पांडवों को और द्रोणाचार्यों पांडवों को कौरवों को दोनों पार्टी को अश्वशिक्षा दे रहा है कैसे गदा चलाना कैसे तीर को चलाना है ये सब शिक्षा देता है एक दफे द्रोणाचार्य जी ने बुलाया किसको युधिष्ठिर महाराज को बोला आओ गुरुजी क्या करें तीर लगाओ कहाँ लगाए वही तो बोल रहा हूँ तिल लगा दिया निशाना ठीक करो कहाँ निशाना वो देखो पेड़ है पेड़ दिख रहा है उसमें एक मछली एक पंछी आर्टिफिशियल बनावटी पंछी वो लटक रहा है उसको मारो योर अटेंशन प्लीज थोड़ी समय बाद पूछा क्या दिख रहा है हमको पेड़ दिख रहा है और क्या दिख रहा है बच्चा सब खेल रहा है दिख रहा है और मछली ओ हाँ वो मछली भी दिख रहा है तुमसे नहीं होगा ठीक है लगाओ लगाया हुआ नहीं भीमसेन को बुलाया वो भी अटेंशन कहने का मतलब है एक एक बार एक एक जन को बुलाया क्या दिख रहे हो पेड़ दिख रहा है पेड़ का निशाना करो ठीक से पेड़ से पंछी दिख रहा है आजू बाजू में बोला थोड़ा बहुत दिख रहा है होगा नहीं बाद में अर्जुन को बुलाया अर्जुन तुम आओ लाओ निशाना लगाओ क्या देख रहे हो पंछी दिख रहा है और कुछ नहीं पंछी दिख रहे हो और कंसेंट्रेट करो मैंने बोला इस पंछी का आंखों में मारो और कुछ दिख रहा है बोलो नहीं पंछी भी नहीं दिख रहा है आंखों अब लगाओ तीर लगाया सक्सेसफुल ये मिसाल जो दिया जस्ट फिटिंग हियर कहने का मतलब है द्रोणाचार्य जी ने उनको टारगेट फिक्स करने के लिए बोला और मायावाद विचार में गुरुदेव बोल के कोई इटर्नल एग्जिस्टेंस नहीं है गुरुदेव का जो डेफिनेशन है गुरुदेव का जो डेफिनेशन है हम बोलते रहे आपका सामने अब हो कर हंसते रहोगे हम अगर मायावाद विचार में गुरु जी का गुरु का जो डेफिनेशन क्या है ये अगर हम बताएं आप हो कर हंसना शुरू कर दोगे क्या बताया मायावाद विचार में ये है जो सिद्ध नहीं है उसको गुरु बनाओ क्या बात है हाँ कभी हमारा समय मिले तो इसी जगह बैठ के विचार करेंगे आज मेरा टारगेट दूसरा है आज ये टारगेट नहीं है मायावाद का ये विचार है मतलब फॉर द टाइम बीइंग आई कैन एक्सेप्ट गुरु बट टुडे और टुमोरो इफ आई कैन कंसेंट्रेट इन ब्रह्मो आई कैन फील दैट आई एम ब्रह्मो आई कैन थ्रो गुरु हु इज गुरु यूजलेस हमी जखन ब्रह्म सिद्ध हो गल हमारा जिंदगी में ये ब्रह्म भजन जब सिद्ध हो गया तो गुरु को फेंक दो गुरु क्या करे बेकार क्योंकि जो ब्रह्म अनुभव किए हुए आदमी वो तो गुरु का काम नहीं करेगा आई बात समझ में जिसका खुद का अनुभव हो या मैं ब्रह्म हूं वो गुरु का काम नहीं करे तो किसको बोले ऐसा एक कच्चा व्यक्ति को ले आओ वो गुरु बनाओ उसको और गुरु काल नहीं तो परसों नहीं तो एक महीना बाद पांच साल बाद दो साल बाद उसको फेंक दो लेकिन हमारा गौरीय दर्शन में गौरीय दर्शन मन प्रैक्टिकल दर्शन गौरीय दर्शन मतलब प्रैक्टिकल व्हाट इज व्हाट
जो कुछ है रियलिटी वास्तव गुरु नित्य है। हमारा गुरुजी 22 साल हुआ चला गया, हर वक्त महसूस होता है मेरा पास बैठा हुआ है, हर वक्त मेरे को गाइड कर रहा है, मेरा हरिकथा में लिखने में बोलने में चलने में हर वक्त दिखता हूँ गुरु है, सर्वम सब जगह गुरु देख रहा है, सब जगह गुरु, लड़की लड़का बूढ़ा मूर्ख ये सब नहीं दिख रहा, सब गुरु चारों ओर गुरु, हर जगह हर वस्तु में गुरु दर्शन ना हुए तो कभी भी वो वैष्णव नहीं बन सकता। वैष्णव का वर्दी ले ले, वैष्णव का वर्दी ले लो लेकिन वैष्णव नहीं हो पाएगा। जब गुरु वैष्णव, जब गुरु वैष्णव भगवान भक्ति, तुलसीदास जी ने बताया भक्ति भक्त भगवान गुरु, तीन नाम चार नाम बपो एक, इनके पगबंधन किए बिने ऐ किए, इनके पगबंधन किए नाशे विघ्न अनेक, सुना है ना तुलसीदास महाराज जी का लिखा हुआ है, तुलसीदास जी लिखा हुआ है। कहने का मतलब है जब तक हमारा दिल में भक्ति भक्तो भगवान गुरु वैष्णव का एक इटर्नल एग्जिस्टेंस नित्य उपस्थिति, गुरु मर गया 22 साल पहले हो गया जला दिया, नॉट दैट, गुरु इटर्नली प्रेजेंट नित्य जगत में उसका स्वरूप है। गुरु का वैष्णव का सिद्ध महात्मा ये मैं ना मामूली वैष्णव का जो पक्का वैष्णव, गुरु वैष्णव भगवान भक्ति इन सभी का नित्य उपस्थिति इटर्नल प्रेजेंट नित्य स्थिति ये अनुभव में आना चाहिए। भक्ति मतलब एक्शन, भक्ति इज नॉट एक्टिंग। भक्ति का मतलब ये नहीं कि थोड़ा नाटकबाजी करो, भक्ति इज कॉल्ड एक्शन, भक्ति प्रैक्टिकल। संस्कृत को लोग पूरा पढ़ा हुआ है तो जानता है भज धातु सेवायम, सेवा इसको इंडिकेट करने के लिए भज धातु भजन, भजन जो है इसमें जो भज धातु है इसके बाद धातु और प्रत्यय मिलाकर शब्द होता है संस्कृत में। यहां जो बताया गया भजन, भजन का मतलब है भज धातु मतलब सेवा, किसके सेवा मतलब गुरु का सेवा, गाधा का सेवा, कुत्ते का सेवा, बिल्ली का सेवा, गोमाता का सेवा। फिर भी मैं इस बात को एक्सप्लेनेशन करूं नहीं तो गलती, ये सेवा जो शब्द है ये सेवा शब्दों कुत्ता बिल्ली, कुत्ता बिल्ली गाधा गोरु आम आदमी किसी के नॉट एप्लीकेबल एनीवेयर। सेवा दिस वर्ड इज ओनली एप्लीकेबल टू भगवान भक्तो भगवान धाम नाम रिलेटेड टू भगवान। आई बात समझ में, भगवान भगवान नाम भगवान धाम भगवान भक्तो भगवान लीला जा कि चुहो एमन की इफ गोमाता, ये जो गोमाता है ये अगर आपका मकसद उल्टा है, ये मकसद अगर उल्टा है ये गोमाता कृष्ण के लिए, मैंने इतना खर्चा करे गोमाता का प्रेम की सेवा करे रोज रोजाना, जब भी मैं गौशाला ऑनलाइन हरिकथा के लिए पहुंचता हूं ऊपर में, जब भी पहुंचता हूं जाने का साथ साथ पहले जाके गोमाता का चरण धूलि लेके माथा में लेते और चुम्बन करते हैं मुख में लेके, आप लोगों तो घिना करोगे है? हम चुम्बन करते हैं और किसी को पकड़ते नहीं, कोई आदमी को किसी आदमी को हम पकड़ते नहीं लेकिन गोमाता को चुम्बन करते हैं और चरण धूलि लेके उसका बाद हरि कथा में बैठते, क्योंकि गोमाता का अंदर देशी गोमाता, ये नहीं कि हाइब्रिड ओरिजिनल जो गोमाता है
जो सुरभि गौ माता का वंश परंपरा पर आती हुई सुरभि गौ माता जो ओरिजिनल जो सागर मंथन में उठी वो सुरभि गौ माता का साथ तालुकात रखने वाली जितना गौ माता सबके चरण में दंडवत। बाकी गौ माता जो हाइब्रिड है पशु ए दूसरा किस्म का पशु, तो ये गौ माता भी तुम्हारा कृष्ण सेवा में आएगी। कृष्ण सेवा तुम अगर प्यार करोगे तो, नहीं करोगे तो वो भी पशु सेवा में चला जाए। तो सेवा दिस वर्ड इज नॉट एप्लीकेबल एनीवेयर एक्सेप्ट भक्ति भक्तो भगवान नाम धाम परिकर वैशिष्टो दरिद्र नारायण का सेवा। ये पागलपंथी नारायण कभी दरिद्र होता है? अरे सरे सज्जमाय भगवान हरि, ये इसको बोल दिया ये दरिद्र नारायण जब पागल है क्या? पागल है तुम, बकवास कर रहे हो दरिद्र नारायण से? अरे दरिद्र नारायण सेवा होता है? नारायण कभी दरिद्र होता है? हाँ ये बोल सकते हो कि हर जीव का अंदर में भगवान है, दैट इज ओके। लेकिन सिद्धांत विरोध बोल के पागल बना रहा है पूरा दुनिया को, बोग यू ट्राई टू मेक फुल ऑफ होल वर्ल्ड इज नॉट गुड, चीट कर रहे हो आप, लोगों को सच्चा प्रवचन नहीं दे रहे हो, झूठा बोल रहे हो, अपना मनमानी बातें कह रहे हो, ये ठीक नहीं है। जब तक भगवान भक्ति भक्तो भगवान एक लेवल में ना आए, आई बात समझ में? जब तक भगवान जिस स्थिति में, ट्राई टू अंडरस्टैंड, जिस लेवल में भगवान एक अच्युतो ना, भगवान का नाम है, भगवान का नाम क्या है? अच्युतो। ही इज नेवर डिस्प्लेस्ड फ्रॉम हिज ओन पोजीशन। अच्युतो किसका नाम है? जो अपना पोजीशन से कभी डिस्प्लेस नहीं होता, हर अवस्था में महिमा में विराजमान है, उसका नाम है अच्युतो। भगवान का भक्ति भक्तो जब एक लेवल में ना आए, मेरा कहने का मतलब है भगवान वैकुंठ लेवल में है, आई बात समझ में? भगवान तो जड़ जगत में नहीं, जगरवाद में भगवान का डिफरेंट काइंड ऑफ प्रकाश, गुरु वैष्णव रूप में तत्शक्ति तत् प्रकाश का रूप में विराजमान है, लेकिन डायरेक्टली भगवान जो है ये वैकुंठ प्लैटिन वैकुंठ भूमिका में है। हमको अगर भगवान का सेवा करना है, हम कैसे मेटेरियल अवस्था में कर सके, आई बात समझ में? आई माई सेल्फ इज नाउ इन मेटेरियल कंडीशन, हम जड़ भूमिका में है, तो हाउ वी कैन सर्व भगवान? पागल, भगवान वैकुंठ भूमिका में, तुमको भी वैकुंठ भूमिका में उठना पड़ेगा, एक लेवल में ना जाओ तो सेवा कैसे करो, आई बात समझ में? जब तक तुम एक लेवल में ना जाओ, जब तक तुम वैकुंठ लेवल में ना जाओ, वैकुंठ वस्तु का सेवा संभव नहीं है, संभव नहीं। इसलिए जो संत महात्मा भजन करते करते वैकुंठ भूमिका में विराजमान हो गया, वो लोगों का भक्ति सेवा और भक्तो ही हिमसेल्फ एंड भगवान एक प्लेटफॉर्म, आई बात समझ में? जब नित्य सिद्ध महात्मा छोड़ दो, नित्य सिद्ध महात्मा तो है ही है प्रभुपाद भक्ति में, अच्छा कोई भी भजन करते करते सिद्ध भूमिका में आए, नित्य सिद्ध जो है उसका वाले तो है ही है, जो सिद्ध भजन करते करते सिद्ध भूमिका में पहुंचा, वो भी वैकुंठ भूमिका में पहुंचे, तब ही कैन सर्व भगवान। वैकुंठ वस्तु वैकुंठ नाम भगवान का नाम धाम परिकर ऐसे सेवा नहीं होता, मेटेरियल प्लेटफॉर्म में खड़ा होकर संभव नहीं। सबसे पहले ये सब गंभीर विषय को खुलासा करना है, नहीं तो जो चर्चा करने में जा रहा हूं, अनादि निधनम ब्रह्म सद शब्द तत्यम जदक्षरम निवर्तते अर्थ भावेन अपक्रिया यगतो यतः, काल हम चर्चा किए भगवान का कृपा से, काल भगवान का कृपा से हम चर्चा कर पाए, भगवान का कृपा से क्या चर्चा किया,
जो शब्द ब्रह्मो का प्रभाव अनोखा है, अनपैरेलल, अनबीटन, इनकॉन्सिवाइबल, चिंता का अतीत है। अप्राकृत शब्द ब्रह्मो का जब काल साबित करके दिखाया, प्राकृत शब्दों का जब हम साबित करके दिखाया, मेटेरियल साउंड प्राकृत शब्दों का इतना प्रभाव है। अब उसका बाद हम दिखाया तो चिंता करो, अंदाजा लगा सकते हो जो अप्राकृत शब्दों ब्रह्मों का क्या पावर है। जब प्राकृत शब्दों का इतना पावर है तो अप्राकृत शब्दों ब्रह्मों का क्या पावर है? कैन यू इमेजिन, कैन यू एस्टिमेट? संभव नहीं। काल ये भी हमने बोला, शब्दों कैन डिस्ट्रॉय, शब्दों कैन क्रिएट। आई बात समझ में? शब्दों सृष्टि करते पारे, शब्देर क्षमता आछे सृष्टि करा। शब्दों का जो शब्द है, शब्दों का पावर है सृष्टि करना। क्या बकवास कर रहे हो? नहीं, काल हमने साबित किया शब्दों का पावर है डिस्ट्रॉय करना। प्रमाण किया ना, शंखोध्वनि हो रहा है, कितना जान मरते जा रहा है। काल साबित किया साधु मुनियों का, ऋषि का मुख में जवान निकल गया, दैट साउंड इज मोर देन सफिशियंट टू डिस्ट्रॉय द होल जदुबांसा। दो इज वन काइंड ऑफ लीला। मैं जानी ये लीला है, फिर भी भगवान ने साबित करके दिखाया। ऋषि मुनि ने कह दिया, जा जदुवंश भंग, जदुवंश ध्वंस करने वाला मूसल पैदा होगी, हो गया, हो गया ना। काल ही हम प्रमाण करके दिखाया, साउंड, मेटेरियल साउंड, अल्ट्रासोनिक साउंड जो है, अल्ट्रासोनिक साउंड जानते हो? नहीं जानते हो? मेडिकल फील्ड में यूज होता है अल्ट्रासोनिक साउंड को, पेट में चला दे, वो जाके आपका जो स्टोन है किडनी में, आपका बाइल्स शैक जो है, पित्त थली, जाके ब्रेक करता है। ये महाराज वन काइंड ऑफ साइन वाइब्रेशन, इट इज नथिंग, इट इज नथिंग बट साउंड वाइब्रेशन, कुछ नहीं है। अल्ट्रासोनिक को चला दिया, रे का, साउंड का इतना प्रभाव है, वो ठीक से चला दिया इंडिकेशन करके, वो जाके उधर स्ट्राइक किया, ठाक ठाक, और पत्थरों को टुकड़ा टुकड़ा करके फेंक दिया। आई बात समझ में? तो साउंड का प्रभाव है, सो मेटेरियल साउंड का प्रभाव है, अप्राकृत शब्द ब्रह्मों का क्या प्रभाव है, इस बारे में चर्चा करें। बाद में मायावादी का जो विचार है उसको खंड विखंड, आई लाइक टू ब्रेक इन टू पीसेस। मायावाद का जो विचार, कोई मायावादी अगर है, मैं टुकड़ा टुकड़ा करके फेंकना चाहता हूं डस्टबिन में। कोई अगर मायावादी है जिसका क्षमता है, प्रमाण करे जी ठीक, हमने ठीक नहीं बताया। कहने का मतलब है, मैंने एक ठाकुर जी का कृपा से चेतना का जागरण बोल के किताब लिखा, भगवान का कृपा से। सिर्फ महाराज जी नहीं, तमाम दुनिया पर के पढ़ा, वो बंगाली हिंदी किताब फिनिश हो गया, अंग्रेजी में ट्रांसलेट हो गया, लेकिन मैन पावर कम है, ट्रांसलेट होगी। इसके बाद वो किताब पढ़ने का बाद आपका चक्कर आ जाएगा, ये महाराज हम जिंदगी में सुना ही नहीं ये सब बात। लेटेस्ट साइंटिफिक डेवलपमेंट, सारे मॉडर्न साइंस का जितना सारे साइंटिस्ट है, फिलोसोफर है, सबका कहना क्या है, हाउ दिस क्रिएशन वॉज क्रिएटेड, ये सृष्टि कैसे हुए, ये सृष्टि निर्माण कैसे हुए। पहले साइंटिस्ट लोग कहते थे, पहले बहुत दिन पहले, जब हम लोग बच्चा थे, 12 साल 14 साल का उम्र, आज की जमाने नहीं,
30-40 साल पहले, उसका भी पहले, वो कहते थे 50 साल पहले, कहते थे इन द मिल्की वे गैलेक्सी वे देर इज सम मैस, ये मैस एजिटेटेड होके ये सृष्टि निर्माण हुआ। आई बात समझ में? साइंटिस्ट लोग कहते थे ये जो स्पेस में गैलेक्सी वे में बहुत सारे मैस है, मैस माने मैटर, वो मैटर को एनर्जी मिला, एनर्जी मिलने के बाद एक क्रिएशन हुआ। तो हमने प्रश्न किया, ओके योर कंसेप्शन इज टोटली फेक। एक साइंटिस्ट को मैं बोल सकता आपका यह धारणा टोटली रॉन्ग। बचपन में हमने पढ़ा दो पॉइंट है, दो पॉइंट को एक रेखा से ऐड कर दो, इट इज कॉल्ड स्ट्रेट लाइन। पढ़ा ना बचपन में? अरे कोई पढ़ा नहीं। दो पॉइंट है, दो पॉइंट, ए पॉइंट को ठक मिला दो, इसका नाम स्ट्रेट लाइन। लेकिन एट प्रेजेंट, पहले बोलता था, पहले ये साइंटिस्ट का विचार था, वैज्ञानिक को, दो पॉइंट को मिला दो जो एक रेखा बन जाएगी, ओ इसका लेंथ रहेगा बट देयर इज नो ब्रेथ। अब सोचो क्या बात है। कोई अगर साधारण पढ़ा सुना, जो ये अगर कोई अगर साधारण पढ़ा लिखा किया है उसका भी दिमाग घूम जाएगा। बोले लेंथ इज देयर बट ब्रेथ इज नॉट देयर। अरे जिसका लेंथ है उसका ब्रेथ जरूर होगी। आई बात समझ में? जिसका लेंथ है उसका ब्रेथ नहीं होगी, ब्रेथ जरूर होगी। मैं भी वेरी वेरी स्मॉल। आजकल का जमाने में किंडरगार्टन हो, बड़ा बड़ा जो नर्सरी केजी स्कूल में अभी मास्टर लोग कैसे पढ़ाते हैं, ये लोग एक टॉर्च लेते, टॉर्च एक डार्क रूम में, एक टॉर्च जला के बच्चा लोग बोलते यू लुक दे, ए टॉर्च को जला दिया। टॉर्च जलाने के बाद अ पेंसिल रे, क्योंकि टॉर्च लाइट से आप देखोगे काउंटलेस रे जा रहा है, काउंटलेस रे। और मास्टर लोग बोलता है वन रे, यू कैन कंसेंट्रेट इन वन रे, एक रे को कल्पना करो, वो जो पेंसिल रे, इसका नाम है स्ट्रेट लाइन। यहां तक कि न्यूटन का, इतना बड़ा साइंटिस्ट, न्यूटन का बहुत सारे थ्योरी एट प्रेजेंट ऑलरेडी प्रूव्ड फॉल्स। न्यूटन जाने माने साइंटिस्ट, इसका भी पहले कहा, पहले बोला गया, जितना सारे रिसर्च है, बहुत सारे रिसर्च आज फॉल्सिफाई हुआ, बेकार है, ये ठीक नहीं है। आई बात समझ? मेरा कहने का मतलब साइंस का कुछ विचार करना नहीं, हमारा साइंस का विचार करना जरूरी है, क्योंकि ये हरि कथा जब कोई बड़ा बड़ा साइंटिस्ट लोग कोई सुनेगा उसका चक्कर आएगा, थोड़ा वो विचार करेगा, महाराज जी ठीक बोला है, इसलिए टच करना पड़ता है। ये लोग सोचता है कि ये लोग एजुकेटेड है, बाकी दुनिया मूर्ख है, ऐसा नहीं है। कहने का मतलब है साइंटिस्ट लोग कहते थे जो ये गैलेक्सी वे, ये जो मिल्की वे छायापथ जिसको बंगाली हिंदी में बोला जाता है, इसमें बहुत सारे मैस है, ये एजिटेटेड होके इस सृष्टि का निर्माण भाई। तो हमने क्वेश्चन किया, महाराज यू आर ए ग्रेट साइंटिस्ट, नाउ कुड यू प्लीज टेल मी वेयर फ्रॉम एनर्जी केम। आई बात समझ में? साइंटिस्ट बोल रहा है कोई एनर्जी एजिटेटेड, एनर्जी के द्वारा वो मैस एजिटेटेड होके सृष्टि निर्माण हुआ। मैंने क्वेश्चन किया वेयर फ्रॉम दैट एनर्जी केम, एनर्जी सोर्स तक कोथा है। आप जो कह रहे हो एनर्जी आया, अरे एनर्जी आया कहां से आया, आसमान से आया क्या? एनर्जी तक वो कोई तो सोर्स जरूर हो, तो बता नहीं पाए। खाली बोले एनर्जी के द्वारा एजिटेटेड हुआ, सारे फॉल्स, सारे गलत सिद्धांत। एनर्जी कोई सोर्स से आया होगा बट यू हैव नो आइडिया अबाउट दैट सोर्स।
एनर्जी शक्ति कोनो जगह थे के इसछिलो किसी जगह से आया होगा बट यू हैव नो क्लियर आइडिया अबाउट दैट दैट यू कैन से आपका कोई आइडिया नहीं है किसी सोर्स से आया होगा था आया हुआ व्हाट इज दैट सोर्स इसका बारे में चर्चा करने जाए तो साइंस का ही चर्चा हो जाए तो जिस मसला को चर्चा करने में होगा नहीं मेरा कहने का मतलब है अभी एट प्रेजेंट नासा नासा मतलब अमेरिका के जो नासा है साइंटिस्ट लोग परीक्षा करके देखा है ये जगत का निर्माण एक सुंदर लो माउंट ऑफ वेरी स्वीट साउंड आई बात समझ में एक बहुत सुंदर एक सुंदर साउंड से हुआ है मतलब भगवान का वंशीधन ये वंशीधनी कह नहीं सका ये गो माता का बोई हम छापने वाला है बहुत जल्दी और महाराज जी का पास भी मेरे वेदांतों का बहुत सारे किताब भेज दिया ये मठ का सेवा का लिए एक एक करके कृपा ले लेना वेदांतों का उपहार अनोखा विचार पागल हो जाओगे और जितना मायावादी हो उसको हाथ में दो पढ़ के देख पागल पढ़ के देख विचार ये है साइंटिस्ट लोग अभी कह रहे हैं नासा का साइंटिस्ट टीम बोलो हम लोगों का ये विचार आ रहा है किसी एकदम स्वीट साउंड एकदम स्वीट साउंड बहुत सुंदर मीठा शब्दों से जगत हुआ अरे मीठा शब्दों से जगत हुआ यस दैट आवर शास्त्र गोइंग टू सपोर्ट हमारा शास्त्र भी यही कह रहा है हमारा शास्त्र यही कह रहा है कितना सारे गंभीर विचार किए अंग्रेजी में सारे हिंदी अंग्रेजी में गोपी गीता आदि वंशी ध्वनि का बारे रासली का बहुत गंभीर चर्चा सुनने का बाद चक्कर आ जाएगा अरे बाप रे बाप जिंदगी में सुना ही नहीं सुनो जिंदगी को सफल बनाओ आप लोग मरना तो है ही है आपको भी मरना हमको भी मरना है जिंदगी को सफल बनाओ पैसा का पीछे मत दौड़ो पैसा का पीछे मत दौड़ो कुछ नहीं फाका खाली हाथ जाना पड़ेगा जगत से किसी का भरकाप में आओ मत फाका जाना पड़ेगा तो हमारा शास्त्रों में यही विचार है ये ओपनली डिस्कस करने का विषय नहीं है काम गायत्री का गुप्त रहस्य वंशी ध्वनि का गुप्त ये ओपन विचार नहीं है हम आम समाज में बोल नहीं सकता ये बहुत सीक्रेट है मेरा कहने का मतलब है ये व्हाट इज कॉल्ड वंशी ध्वनि मेरा बात व्हाट इज कॉल्ड वंशी ध्वनि कृष्ण का जो वंशी ध्वनि ये वंशी ध्वनि जो है ये वंशी ध्वनि और हमारा काम गायत्री का जो गुप्त रहस्य है ये दोनों में फर्क नहीं है वंशी ध्वनि काम उद्रेक करे किछु ना जान ले अगर कुछ नहीं पता है ये तो पता है वंशी ध्वनि का द्वारा भगवान श्री कृष्ण गोपियों को बुला लिया आओ जंगल में क्यों व्हाट इज द मिस्ट्री क्योंकि ये वंशी ध्वनि में काम है अप्राकृत काम प्राकृत काम नहीं है खाक थू ये काम नहीं है अप्राकृत काम जिसका बारे में सोचो तो चक्कर आया अरे क्या चीज है यह अप्राकृत काम वंशी ध्वनि में भगवान ने वंशी ध्वनि की यह अप्राकृत काम जाके गोपियों के हृदय को एजिटेट कर दी वो बुलाए अट्रैक्शन बुला लिए जो जहां भी है पागल का मापिक दौड़ के आए मेरा कहने का मतलब है ये जो वंशी ध्वनि है ये वंशी ध्वनि और काम गायत्री का गुप्त रहस्य एक है ये जो काम गायत्री का गुप्त रहस्य है और ओम ई जो अक्षर है इसका अंदर का जो खुलासा किया जाए इसका अंदर में गहरा विचार भी ऑलमोस्ट सेम ओमकार के द्वारा सृष्टि का निर्माण ओम इति एकाक्षरम ब्रह्म बारम मम अनुस्मरण ज प्रयाति तैजन देहम स्वयाति परमम गतिम गीता में आया
गीता ते पोरेचो ओम इति एकाक्षरम ब्रह्म जम, ये जो श्लोक हमने बताया गीता में देखना, ए ओम इति एकाक्षर, इसको भगवान श्री कृष्ण खुद बताया, ये अक्षर ब्रह्म है। अक्षर का दो माने होता है, अक्षर इट इज इन द फॉर्म ऑफ सिलेबल, और जो अक्षर का माने होता है कैन नेवर बी डिस्ट्रॉयड। आई बात समझ में? अक्षर ब्रह्म अगर हमने कह दिया जवान से, इसका दो माने हो सकता। अक्षर ब्रह्म मतलब, अक्षर ब्रह्म मतलब ये अक्षर का रूप में, ओम ये अक्षर है ना, क ख ग घ अक्षर है ना, एक माने होता है। दूसरा माने होता है ये शब्द ब्रह्म है, इट कैन नेवर बी डिस्ट्रॉयड। आई बात समझ में? बचपन में आपने भी शायद पढ़ा होगा, बट यू फॉरगेट, आई कैन नॉट फॉरगेट। बचपन में शायद आप पढ़ा होगा, क्या क्या पढ़ा होगा, एनर्जी कैन नेवर बी डिस्ट्रॉयड, एनर्जी कैन ओनली बी कन्वर्टेड फ्रॉम वन एनर्जी टू अनदर, एनर्जी को डिस्ट्रॉय नहीं किया जा सकता, एनर्जी को एक शक्ति से दूसरा शक्ति में कन्वर्ट कर सकते, दैट यू कैन डू। जैसे गंगा जी आ रही है, गंगा जी का पानी जो वाटरफॉल है, वाटरफॉल है, उन्हें उस जगह मैंने टरबाइन लगा दिया, तो गंगा का वाटर पड़ रहा है, टरबाइन घूम रही, टरबाइन घूमने के बाद संसार इलेक्ट्रिसिटी है। आई बात समझ में? गंगा का पानी गिर रही है, गिरने के साथ हमने टरबाइन लगा दिया, टरबाइन का वो टरबाइन घूम रहा है, टरबाइन घूम रहा है, तो फैराडेस लॉ, फैराडेस इलेक्ट्रिसिटी, जो इलेक्ट्रिकल साइंस पढ़ा वो जानता है, करंट मैन्युफैक्चर हो जाएगा। तो महाराज हमने तो, आई वॉज प्रोवाइडिंग मैकेनिकल एनर्जी टू द टर्बाइन, हाउ आई एम गोइंग टू गेट इलेक्ट्रिसिटी, अभी तो मैकेनिकल एनर्जी दिए छम। आई बात समझ में? हम तो मैकेनिकल एनर्जी दिया था, माने वाटर गिर रहा है मैकेनिकल एनर्जी, तो ये कैसे इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट हो गया? अब इलेक्ट्रिसिटी ले लिया, इलेक्ट्रिसिटी ले लिया, इलेक्ट्रिसिटी लेके मैं उसको दूसरा काम में भी लगा सकता। ठंडी का मौसम में, ठंडी का मौसम में कैसे करते हो आप, ठंडी है हो करते हो ना, क्यों करते हो? ये यू आर प्रोवाइडिंग मैकेनिकल एनर्जी, मैकेनिकल एनर्जी इज नाउ कन्वर्टेड इनटू हीट एनर्जी, आप मैकेनिकल एनर्जी दे रहे हो ना, ऐसा ऐसा करके मैकेनिकल एनर्जी हीट एनर्जी में कन्वर्ट हो गया, गर्म लग रहा है ना। तो ये टॉप सीक्रेट फॉर्मूला, इसको बोलता है एनर्जी का कांस्टेंट थ्योरी इन इन्फिनिटी यूनिवर्स। सिर्फ इन हमारा बात समझने वाला आदमी अगर एक आध हो, मैं प्रसन्न हो जाता हूं, मिलता नहीं। मैं जो चीज बोलना चाहता हूं समझने वाला आदमी मिलना बहुत मुश्किल हो जाता, मैं दुखी हो जाता हूं। मैं इन लोगों को चीट नहीं करना चाहता, मैं चाहता गहरा विचार बताए, ये लोग समझ नहीं पाते। कहने का मतलब है ये जो यूनिवर्स है हमारा, चांद सितारे सूरज से लेकर जो कुछ भी है, ये यूनिवर्स का एनर्जी कांस्टेंट है। अगर आप पकड़ो कि इन्फिनिटी यूनिवर्स, इन्फिनिटी यूनिवर्स का भी एनर्जी फिक्स है, वो इन्फिनिटी एनर्जी, बट फिर स्टिल एनर्जी आप डिस्ट्रॉय, एनर्जी को हम एकदम चूर चूर कर देंगे, हो ही नहीं सकता। एनर्जी को मार नहीं सकोगे, एनर्जी को डिस्ट्रॉय कर सकोगे नहीं, नॉट पॉसिबल। एनर्जी कैन नेवर बी डिस्ट्रॉयड, एनर्जी कैन ओनली, वन एनर्जी कैन बी कन्वर्टेड इनटू अनदर एनर्जी, दैट इज पॉसिबल, लेकिन एनर्जी को डिस्ट्रॉय करना संभव नहीं। हम चंडी पाठ से, चंडी चंडी सुना है ना, अरे चंडी पाठ नहीं सुना, चंडी पाठ जो होता है, चंडी पाठ में लिखा हुआ है ना, क्या लिखा हुआ,
जा देवी सर्वभूतेषु शक्ति रूपेण संस्थिता नमस्तस्वै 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 नमो नमः। सुना कि नहीं? लेकिन कभी समझा? कभी समझा? दुनिया का कोई आदमी है जो समझा? कोई समझा नहीं। कितना पागलपंती है, सुनते जा रहा है। क्या लिखा है? जा देवी सर्वभूतेषु शक्ति रूपेण संस्थिता। जो देवी भगवान का बहिरंगा एनर्जी, बहिरंगा शक्ति सर्वभूत में एनर्जी रूप में, सर्वभूत तमाम आनंद, हमारा जो ये ब्रह्मांड है एक एक पार्टिकल जो है धूलिकण सब में भगवान का शक्ति रूप में देवी जी विराजमान है। आप समझा नहीं मेरा बात? इफ यू कैन गिव मी 1 मिलीग्राम यूरेनियम, केमिस्ट्री अगर पढ़ा है तो मालूम है आपको, 1 मिलीग्राम यूरेनियम आई कैन कन्वर्ट इनटू सच ए इनोर्मस एनर्जी, यू कैन गो मैड। जिसका ऊपर बेस करके एटॉमिक प्लांट, एटॉमिक एनर्जी, एटॉमिक इलेक्ट्रिसिटी निकल रहा है, ये आइंस्टाइन ने आविष्कार किया। आप भारत में रहते हुए, हरिद्वार में रहते हुए, देवी पीठ महादेव पीठ में रहते हुए, बट यू कैन नॉट अंडरस्टैंड, बट ए साइंटिस्ट फ्रॉम जर्मन ही कुड रियलाइज। एक जर्मन का साइंटिस्ट हाउ इज पॉसिबल फॉर हिम टू रियलाइज। एक जर्मन का साइंटिस्ट मिलेच्छू है, इसको कोई जानकारी नहीं, शास्त्रों का कुछ नहीं है, हाउ ही कुड रियलाइज देन ई इज इक्वल टू एमसी स्क्वायर। कैसे उसने प्रमाण किया जो छोटा सा कोई भी ऑब्जेक्ट, 1 मिलीग्राम कॉपर दे दो, 1 मिलीग्राम यूरेनियम दे दो, 1 मिलीग्राम मैग्नीशियम दे दो, जिंक दे दो, एनी मेटल, एनीथिंग, इट कैन बी कन्वर्टेड इन एनर्जी, इट कैन बी कन्वर्टेड इन एनर्जी, बट यू कैन नॉट रियलाइज हाउ। आइंस्टाइन ने इसी फॉर्मूला को ओवर बेस करके एटम बम, हाइड्रोजन बम, एटम मैन, फ्यूशन, फिशन एंड फ्यूशन, ये जो हायर फिजिक्स पढ़ा है वो लोग समझ, बाकी लोग समझेगा नहीं। फिशन एंड फ्यूशन कैसे, छोटा जैसे एक उदाहरण दे दे उसमें आपको बहुत समझ में आ सकता, जो भी क्लियर नॉट, जब भी 100% क्लियर नहीं। ये हरिद्वार में आज से बहुत साल पहले एक होम्योपैथिक डॉक्टर ने, आज से बहुत साल पहले एक होम्योपैथिक डॉक्टर ने, साइंटिस्ट ने एक पेशेंट को 1 किलोमीटर दूर पर खड़ा कर दिया गंगा पानी में, जैसे स्ट्रीम जा रही है ना, आई बात समझ में, गंगा का ये स्ट्रीम जा रही है, उसको साइंटिस्ट इधर है और पेशेंट के बोला तुम 1 किलोमीटर दूरी एक जगह इसी धारा उसे 1 किलोमीटर दूरी खड़ा हो जाओ, मैं तुमको फोन करके बताऊं घोड़ी देख के 6:15 पर एक ड्रॉप मेडिसिन इस पानी में हम ड्रॉप करेंगे, होम्योपैथिक मेडिसिन, तुम उधर से 1 किलोमीटर दूर एक चम्मच वो पानी से उठाकर खा लेना। बोले पागलपंती है क्या बकवास कर, एक स्पून आपको आइडिया ही नहीं है, आप सुना ही नहीं कभी ये सब बात। द लोअर द डोज द हायर द रिएक्शन। होम्योपैथिक जो मेडिसिन है इसका बोलता है पोटेंशियल मेडिसिन, ये 1 किलोमीटर दूर यहां से एक ड्रॉप मेडिसिन फेंक दिया और 1 किलोमीटर दूर से पेशेंट को बोला 1 चम्मच उठा के खा लो तुम्हारे से और ठीक हो गया। दिल्ली न्यूज़पेपर में आया था। फॉलो वाडे से ये जो आप देख रहे हो मेडिसिन में कुछ नहीं है, क्या है इसमें, क्या क्योर होगा हमारा, कमर दर्द का मेडिसिन, सर दर्द का, जितना गोली ज्यादा होगा डॉक्टर उतना बड़ा है, 2-2 गोली खा लो, नींद नहीं आती खा लो। ये लोग इतना भूखा है जानते नहीं,
पोटेंशियल पावर, पोटेंशियल मेडिसिन। होम्योपैथिक मेडिसिन में जो उदाहरण मैंने दिया, एक चम्मच उठा के खा लिया, आपका नजर में कुछ भी नहीं है, पर आप जानते नहीं हो इसका आपका शरीर में कितना बड़ा रिएक्शन होने वाला, यू हैव नो आइडिया। एक चम्मच जो मेडिसिन खाया उसका क्या चेन रिएक्शन आपका शरीर में होने वाला, कैंसरस डिजीज भी ठीक कर सकता है, इतना पावर है। आई बात समझ में? अब मेरे को टाइम नहीं है, हमको जाम करना पड़ेगा, हमको क्षमा करना, क्या करे। ऐसा माफिक वंशी धनी या तो शब्द ब्रह्म जिसको बोला जाता है, शब्द ब्रह्म ना, शब्द ब्रह्म को नाद ब्रह्म, नाद ब्रह्म है ना, शब्द ब्रह्म को नाद ब्रह्म भी माना जाता है। नाद ब्रह्म मतलब शब्द ब्रह्म, नाद ब्रह्म का मतलब शब्द ब्रह्म, शब्द ब्रह्म का मतलब क्या है नाद ब्रह्म, मतलब ब्रह्म शब्दों का रूप में हो सकता है, यही प्रमाण हो लो। तो हमने क्या साबित किया अभी तक, इतना सारा चर्चा किया, जब भगवान कैन स्टे इन द फॉर्म ऑफ शब्द कृष्णा विद इन दिस वर्ल्ड, कृष्णो कैन स्टे हिमसेल्फ, यही मैंने प्रमाण किया। शब्द ब्रह्म को मतलब नाद ब्रह्म, नाद ब्रह्म मतलब शब्द ब्रह्म, शब्द ब्रह्म मतलब शब्दों का रूप में भगवान रह सकता है। महाराज हमने सुना है मायावादी लोगों ने सर्वम खलु इदम ब्रह्म, हाँ ठीक ही तो बोला मायावादी, तो ठीक ही बोला, क्या गलती बोला, लेकिन कंसेप्शन में गलत है। मायावादी ठीक बोला, ये तो माया, ये तो वेदांत का सत्य है, सर्वम खलु इदम ब्रह्म, हम भी स्वीकार करते, लेकिन तुम्हारा कंसेप्शन में मेरा कंसेप्शन में अलग है, तुम्हारा कंसेप्शन में मेरा धारणा में और आपका धारणा में आसमान जमीन अंतर नहीं है, इन्फिनिटी, इन्फिनिटी का गैपिंग, आसमान जमीन नहीं है, आसमान जमीन तो सामान्य, इन्फिनिटी गैपिंग, एक ही बात कह रहे हैं, मैं भी कह रहा हूं सर्वम खलु इदम ब्रह्म, वो भी कह रहे हैं, लेकिन उसका कंसेप्शन सरासर गलत है, मेरा कंसेप्शन शास्त्रों का विचार का अनुसार, बुझेगा, सर्वम खलु इदम ब्रह्म। अब ये प्रश्न आता है, हमको प्रमाण करना है आज कैवल्य लोक प्रयोजनम, कैवल्य लोक प्रयोजनम, कोई मायावादी को बुलाओ, वो बोले महाराज ये तो कैवल्य के, ये तो सीधा है महाराज, ये तो कैवल्य के प्रयोजन, कैवल्य, कैवल्य मतलब ब्रह्म में सबमर्ज हो जाना, ब्रह्म यही तो है। हम बोला नहीं नहीं, आपका कंसेप्शन गलत है, कैसे प्रमाण करोगे महाराज, हम प्रमाण कर रहे हैं, हम आपको प्रमाण करें, प्रमाण करके ही उठेंगे, प्रमाण करके उठेंगे हम हैं। भागवत में देखना घर जाके, 11 स्कंदो घरे गए देखबे, 11 स्कंदो, 11 स्कंदो 25 चैप्टर, 25 अध्याय, 11 स्कंद का 25वां अध्याय में देखना, कैवल्यम सात्विकम ज्ञानम लिखा हुआ है, कभी देखा, इतना पढ़ा, इसीलिए गुरु वैष्णव का अनुगत्य के में पढ़ना जरूरी है। बामन गुस्से में कहते थे तुम ही कतो पोरे जाबे किछु बुझबे, लेकिन गुरु वैष्णव का एक्सरे आइज है, कहाँ क्या है, हमारा बामन गुस्से महाराज, हमारा गुरुजी, शिक्षा गुरु, कभी भी को श्लोक बोलो, भागवत का 12 नंबर श्लोक, 12 नंबर अध्याय खोल, उसमें 2 नंबर चैप्टर पर जा, वहां का 27 नंबर श्लोक, अरे महाराज कंप्यूटर भी फेल, कंप्यूटर भी फेल कर दिया महाराज, समझा, ये लोगों का कृपा, केशव गोस्वामी महाराज, बामन गोस्वामी, लोगों का कृपा है,
एक कुत्ता ऊपर, हम एक कुत्ता, हम गुरु वैष्णव का कुत्ता मानते हैं अपने को, अपने को मैं कुत्ता मानता हूँ गुरु वैष्णव का, तुम्ही तो ठाकुर तुम्हार कुकुर। इसीलिए गुरु वैष्णव कृपा करते रहते हैं, नहीं तो मेरा कुछ है नहीं। तो आप घर जाके 11 नंबर अध्याय का, 11 नंबर नो स्कंदो का कैंटो, 11 स्कंदो का 25 नंबर अध्याय खोल के देखला, वहां लिखा है कैवल्यम सात्विकम ज्ञानम। हमको व्याख्या करना है तो 7 दिन इस बारे में चले कि, लेकिन हमको कंक्लूजन आज, हमको कंक्लूजन आज ही ड्रॉ करना है, इसीलिए कॉट आई एम गोइंग टू कट शॉर्ट। हमको लंबा चौड़ा करने व्याख्या करने का समय नहीं। तो महाराज इसका विशेष क्या है, कैवल्यम सात्विकम ज्ञानम, इसका माने क्या है? इसमें विश्वनाथ चक्रवर्ती व्यास जी ने बताया, वेदव्यास जी ने बताया, क्या बताया, कैवल्यम सात्विकम ज्ञानम। ये समझा नहीं मैं, बोले कैवल्य का मतलब है सात्विकम ज्ञानम, सात्विक ज्ञान। सात्विक कौन सी सात्विक? शुद्ध सात्विक, जड़ जगत का सात्विक नहीं है। जब शुद्ध सात्विक ज्ञान का आपका हृदय में प्रकट हो तो आप कभी भी अपना ये दुर्गंध दूषित, ये जो दुर्गंध दूषित है शरीर, इसका साथ आपका आत्मा को जोड़ोगे नहीं। जब भी आपका हृदय में गुरु वैष्णव का कृपा के द्वारा सात्विक शुद्ध सात्विक नॉलेज का पैदा हो, आई एम श्योर अबाउट इट, हम गारंटी दे सकता, आप आपका ये दुर्गंध दूषित ये शरीर को, शरीर का साथ आपका आत्मा को जोड़ोगे नहीं। तब आपका समझ में आएगा आत्मा अलग वस्तु है, कभी भी मरने वाला नहीं है आत्मा, शरीर गिरने वाला है, ये समझ में आएगा। आई बात समझ में? शरीर आदि बॉडी एंड बॉडी रिलेटेड, आपका बैंक का अमानती पैसा, आपका पत्नी, आपका बच्चा, आपका जितना सारे प्रॉपर्टी है, जिस दिन द डे यू कैन फील इट इज नथिंग, आई एम टोटली सेपरेटेड फ्रॉम दोज मेटेरियल थिंग्स, ये जड़ जगत से संपूर्ण भिन्न हूं, मेरा साथ ये जड़ जगत का कोई तालुकात नहीं है, कोई तालुकात नहीं, कोई तालुकात, नॉट इवन ए स्लाइट स्मेल, ये जड़ जगत का साथ कोई स्मेल नहीं है, गंदगी नहीं है, लेकिन फिर भी चक्कर में फंस गया। जिस दिन ये पूछोगे, इसका नाम विश्वनाथ चक्रवर्ती है कैवल्यम सात्विकम ज्ञानम, जब अनुभव में आए देहादि व्यतिरिक्त तो जो शुद्ध सात्विक आत्म संबंधी ज्ञान, आत्म संबंधी जो ज्ञान है, इसका नाम है कैवल्य। अब हम ज्यादा व्याख्या टाइम नहीं लेते हुए, हम आपका अटेंशन ड्रॉ करना चाहता है एक सिद्धांत का ओर। कभी अगर ठाकुर जी कृपा करें, इसी जगह इस विषय पर लंबा चौड़ा हो सकता है। कोई वल्लम सात्विकम ज्ञानम जो बताया है हमने अभी, आपको हम बताना चाहे, जो हमारा गौड़ीय वैष्णव है, ये लोगों को मालूम है कि नहीं, दैट इज माई क्वेश्चन, हमारा क्वेश्चन है ये लोगों के प्रति, कभी सुना है, हैं? कभी सुना है एक सिद्धांत विचय क्या, अचिंत भेदाभेद तत्व तो सुना है, अचिंत भेदाभेद तत्व तो सुना है कि नहीं सुना है, अचिंत भेदाभेद तत्व तो सुना है ना, ये अचिंत भेदाभेद तत्व का माने क्या है? अचिंत मीन इनकॉन्सिवेबल, आपका ब्रेन नहीं जा सकता, अचिंत भेदाभेद तत्व मतलब अचिंत माने चिंता नहीं कर सकता, ये भेद और अभेद दोनों एक साथ, मेरा बात समझ में नहीं आया, बहुत गहरा विचार है इसमें। अचिंत भेदाभेद मतलब ये इन्फिनिटी वर्ल्ड, भगवान, भक्तों, सब भगवान के साथ, यदि अगर दशमूल तत्वों का आमना यो प्राहो तत्यम
हरिमीह सर्वशक्तिम रसाधिम, ये श्लोक का चर्चा करे कभी तो हम दिखाएंगे प्रमाण करके। भक्ति में ठाकुर जी ने दिखाए अचिंत भेदाभेद, मतलब साइमल्टेनियसली डिफरेंट एंड नॉन डिफरेंट। अचिंत भेदाभेद मतलब भगवान से हम भेद भी है अभेद भी है। विश्वनाथ चक्रवर्तीवाद सिख हमारा गुरुवाष्टकम ने लिखा है, साक्षात हरित्व न समस्त शास्त्री रुक्त सता भवति सद्वि किंतु बबुर्जो पियव तस्य वंदे गुरुसि चरणारविंदम। इसका माने क्या है? विश्वनाथ चक्रवर्ती कह रहे साक्षात हरि गुरुदेव हरि है, हाँ गुरुदेव हरि है, साक्षात भगवान है, गुरुदेव हरि है साक्षात भगवान, यस। उसका बाद व्याख्या किया है कैसे अभेद है, भगवान हरि गुरु हमारा गुरुजी हरि है, यस। कैसे? अचिंत भेदाभेद तत्व के द्वारा सपोर्टेड है, इट इज सपोर्टेड बाय अचिंत भेदाभेद तत्व। कभी समय मिले आपका भी इच्छा में इच्छा पैदा हुई तो हम चर्चा करेंगे अचिंत इनकॉन्सिवेबल। इसका मतलब विश्वनाथ चतुर्थी बोला गुरुदेव भगवान का इतना प्यारा है, इतना प्यारा है भगवान का, इतना प्यारा है गुरुदेव जे भगवान गोइंग टू थिंक दैट माय डिवोटी गुरुदेव इज नॉन डिफरेंट फ्रॉम मी। जैसे भगवान से किसने कहा ना हमारा भागवत जी महापुराण में, उद्धव को मैं समझना, भगवान ने बोला आदेश दिया जगत को, भगवान ने आदेश दिया जगत को उद्धव को मैं समझना, मैं हूं। अच्छा आप है उद्धव, और हां मैं हूं। सिर्फ इतना ही नहीं, भगवान बोले उद्धव और मैं ये दोनों में एक अणु परमाणु का भी डिफरेंस नहीं है। व्हाट इज उद्धव दैट इज मी, व्हाट इज मी दैट इज उद्धव। इसको समझ में नहीं आया ये बुद्धि लेकर, कभी हम व्याख्या करेंगे ये अचिंत भेदाभेद। तो कई बार लयिक प्रयोजनम ये जो है, कई बार लयिक प्रयोजनम ये जो मायावादी लोग व्याख्या करे, वो लोग क्या करेगा बोले महाराज ब्रह्मों के साथ मिल जाना यही तो लिखा है, ये तो साफा है, यही तो बोलेगा, क्या बोलेगा? ये लोगों को तो अलग अर्थ नहीं प्रकाशित होगा, मायावादी है। मेरा कहने का मतलब है तुम ब्रह्मों में मिल सकोगे है? कोई मायावादी को बुलाओ, कोई मायावादी को बोला आप ब्रह्मों में मिल सको, हाँ क्यों नहीं, हमारा शास्त्रों में लिखा है, दिखाओ कहाँ लिखा है। तुम्हारा शंकराचार्य जो तू यू आर ए लायर, तुम झूठा कहीं का, तुम झूठा बोल रहे हो। तुम्हारा संप्रदाय में शंकराचार्य जी ने लिख, तुम्हारा संप्रदाय जी ने लिखा है जो शंकराचार्य जी ने शरीर छोड़कर दूसरा फॉर्म में दूसरा शरीर लेकर आया है, तुम्हारा संप्रदाय में लिखा है शंकराचार्य जो अपना शरीर छोड़कर दूसरा शरीर लेकर आया है, ले गौरपाद उसका परम गुरु जी का जो उपनिषद का व्याख्या किया है। तो हमने बोला छागल कहीं का है, बोले क्यों गाली दिया, गाली नहीं देंगे। तो बोले ब्रह्मों में मिल गया, ब्रह्मों में मिल गया तो हाउ इट इज पॉसिबल शंकराचार्य जो गोइंग टू मेंटेन इज सेपरेट आइडेंटिटी। अगर तू बोल रहा तेरा कहना तू झूठा है, अगर तेरा ही कहना है कि तेरा शंकराचार्य जी वो शरीर छोड़ के दूसरा शरीर पकड़ा तो तू तो लायर बन गया, तू तो झूठा बन गया ना, तू तैने झूठा बन गया, तैने बोल दिया क्या बोले शंकराचार्य जो शरीर छोड़ के कैसे संभव है, तू तो बोला शंकराचार्य जो ब्रह्म में मिल गया, ब्रह्म में अगर मिल गया तो हाउ इट इज पॉसिबल कैसे संभव है ब्रह्म में मिलने के बाद उससे दूसरा शरीर लेके आया, तो तू झूठा कहीं का, नॉनसेंस, तू झूठा कहीं का ना, तो तूने लिखा तो हमने लिखा क्या, तेरे संप्रदाय में लिखा शंकराचार्य जो अपना शरीर पकड़ के फिर आए अपना परम गुरु जी गौरपाद का आप उपनिषद का व्याख्या किया। हम बोले देखो कितना झूठा है। अच्छा ब्रह्मों में मिले चलो ठीक है, हमारा शास्त्रों में भी है ब्रह्मो साजुज्जो। साजुज्जो दो किस्म का होता है,
एक ईश्वर साजुज्य, एक ब्रह्म साजुज्य। ईश्वर साजुज्य और भी धिक्कार है, ब्रह्म साजुज्य से, ब्रह्म साजुज्य जो है, ब्रह्म साजुज्य जो है इसका माने है भगवान का जो इफाल्जेंस, इम्पर्सनल ब्रह्म इफाल्जेंस, भगवान का जो अंग ज्योति है उसमें मिल जाते हैं और भगवान का शरीर में समा गया, जैसे शिशुपाल, जैसे शिशुपाल ने शिशुपाल का चक्र देकर भगवान शिशुपाल का राष्ट्रीय यज्ञ का सभा में भगवान चक्र चला दिया, शिशुपाल का गर्दन काट गया, शिशुपाल का आत्मा निकल गया, एक दिया प्रदीप का मापिक धीरे धीरे जाके भगवान के चरण में मिल गया। लिखा है भागवत में, भागवत में लिखा है, हमने बना के नहीं बोल रहा है, भागवत में लिखा है, जाके देखो। इसका नाम है ब्रह्म साजुज्यो, नहीं ईश्वर साजुज्यो। ब्रह्म साजुज्यो धिक्कार है और ब्रह्म साजुज्यो से और धिक्कार है ईश्वर साजुज्यो, क्योंकि मैं भगवान भक्ति और भक्तों को नहीं माना, भगवान को, मेरा प्यारा भगवान जिसको छाती में लगाकर चुम्बन करने का मन होता है लेकिन मिलता नहीं, कहाँ है भगवान? इस भगवान को तुमने गुलाम बना दिया, तुमने भगवान को गुलाम बना दिया, तुम्हारा मापिक शैतान नहीं है कोई, तुमने ये भगवान का जो ये जो सिंहासन है इसको छीनना चाहा, यू आर द इडियट नंबर वन। भगवान का जो चियार है, जो भगवान चेयर में बैठ के बोलता मैं भगवान हूं, भगवान को धक्का लगाकर तुम अपना परिचय देना चाहता है मैं ब्रह्म हूं, प्रमाण कर सकता? प्रमाण कर सकता? कैन यू प्रूव? हमारा बलदेव विद्याभूषण जी ने प्रमाण किया। क्या प्रमाण किया? ब्रह्म में सजुज्य मिलना ओके, बट टोटली मिलना संभव नहीं है। क्यों? जीव तत्व का बारे में मैंने कम से कम 72 चर्चा किया, 72 इच हरिकथा 2 घंटा, दी पहुपात एंड इज यूनिक आचार्य सिप, हमारा भक्ति सिद्धांत सरस्वती, इसका बारे में कम से कम 72-76 हरिकथा बोला एक टॉपिक्स के ऊपर। मान है ना, सुनने से हैरान, अंग्रेजी में हुआ, हिंदी में भी होता है बहुत सारे। बलदेव विद्याभूषण का कहना है ब्रह्म में समा जाने का मतलब ये नहीं है कि जीव ब्रह्म बन जाए, तो फिर कैसा? बलदेव विद्याभूषण जी ने प्रमाण दिया, मैंने भी उपनिषद आदि हर जगह से प्रमाण निकाल कर देखा दिया, जीवास आर इटर्नली प्रेजेंट। जीव, जितना सारे जीव, चाहे तुम हो, मैं हूं, कोई भी जीव, ये अनंत काल से विराजमान है। जीव का ध्वंस होना संभव नहीं है, जीव को ध्वंस करना संभव नहीं है। इसीलिए गीता पढ़ो, गीता में क्या लिखा है, गीता में क्या लिखा है? है? नैनम शस्त्राणि छिन्दन्ती, ये जो है ना, न चैनम क्लेदन्ती अपहा न शशैति मारुतहा, आत्मा को जलाया नहीं जाए, आत्मा को काटा नहीं जाए, आत्मा को पीटा नहीं जाए, कुछ नहीं होता, क्योंकि आत्मा नित्य विराजमान है। तो मायावादी को आप ये प्रश्न करो, उपनिषद आदि हर जगह वेदों में आत्मा का नित्य स्थिति स्वीकार किया गया, तो कैसे आप बोल सकते हैं तो आप ब्रह्म बन गया है? कैसे बोल सकते हैं? आप कैसे प्रमाण कर सकते? कैसे प्रमाण करोगे दिखा? क्योंकि आत्मा तो नित्य विराजमान है। ये मायावादी के लिए अलग विचार है और वैष्णव के लिए ये तो नहीं है। मायावादी के लिए अलग विचार हम बनाएंगे और हम वैष्णव के लिए अलग, ये तो ही नहीं सकता। उपनिषद का कहना है जीवात्मा इटर्नली प्रेजेंट, अनंत अनगिनत इन्फिनिटी जीवात्मा देयर प्रेजेंट इटर्नली।
infinity jivatma, eternal period, infinite, unginat jiva, unginat, infinity kaal se ginte chalo, khatam nahi hone wala. Ye jivatma sab anant kaal se virajman hai. To ye atma kaise brahma ke sath mil gaya? बड़ा सुंदर विचार बताया बलदेव भी महाराज. इस रस में डूबो, इका सब लात लगा दो, सब लात लगा दो, बैठो सब एक साथ बैठ के आनंद से विचार करें. पागल हो जाओगे, खाना भूल जाओगे, सोना भूल जाओगे, शरीर का पीरा मिट जाएगा, पीरा मिट जाएगी. ये सब विचार करो, इतना आनंदमय विचार है. बलदेव पिता भूषण जी ने एक सुंदर उदाहरण दिया, इतना सुंदर उदाहरण हमको आनंद लगा. बलदेव विद्याभूषण जी ने बताया, आपने देखा है ना तोता, तोता ग्रीन तोता देखा है ना. बलदेव विद्याभूषण ने बोला, एक ग्रीन तोता हम देख रहा है, तोता उड़ रहा है. आ तोता ने उड़कर जाके ग्रीन बुश, एक घना जंगल में ग्रीन और ग्रीन इतना सबूज है, इसमें समा गया. अब अरे ये तोता कहाँ गया? तोता गया ना, वो बुश में गया. हमको समझ भी नहीं आ रहा है. जैसे कैमेलियन देखा ना, जानते नहीं हो, छिपकली नहीं है, छिपकली नहीं है. वो जो कैमेलियन है, जो पेड़ में रहते हैं ना, अपना शरीर का कलर को चेंज कर दे. ग्रीन में गया तो ग्रीन कर दिया, और काला में गया तो काला बना दिया. जानते हो ना कैमेलियन, एक कैमेलियन का उदाहरण दे. तो ये वृक्ष काला है, इसका उसमें जाके समा गया चुप करके. कोई अगर देख नहीं से कहा है रे बाबा, तो दिखाई नहीं पड़ता. ऐसे जैसे ग्रीन तोता जाके ग्रीन बुश में घुस गया, तो हमको दिखे नहीं, ग्रीन तोता तो अभी था, कहाँ गया? तो बलदेव विद्याभूषण जी ने बताया, ये इट इज नॉट पॉसिबल दैट जीव, इट इज नॉट पॉसिबल दैट ए जीवात्मा कैन बिकम ब्रह्म. फॉर द टाइम बींग मिल गया. शास्त्र में कई प्रमाण है, जितना सारे असुर है, जितना सारे असुर है ना, वो शरीर छोड़ने के बाद उस ब्रह्म सजी जो मिले, फिर उसको आना पड़ेगा. प्रमाण हम दिखा देंगे. हाँ ठीक है, लॉन्ग टाइम, आफ्टर लॉन्ग टाइम, हो सके बहुत दिन बाद, एक कल्पों का बाद भी हो सकता है. ये हमारा ब्रह्मा जी, ब्रह्मा जी हमारा गुरु नहीं है? कृष्ण ही तो चतुर्मुख है, कृष्ण सेवन मुख, ब्रह्मा ही तो नरोदेरमूर्ति. ब्रह्मा गुरु की नहीं, ब्रह्मा गुरु है ना, तो गुरु को कैसे फेंकोगे? गुरु को कैसे फेंकोगे? लिखा हुआ है ना, उधर उधर लिखा हुआ है. ब्रह्मा को आप फेंक नहीं सकोगे. ब्रह्मा कह रहे हैं, अथा पिते पदाम्बुज दयो लेस अनुगृहित एव ही जनाति तत्यम भगवान महिमनो, ऐसा बताया. और अदर श्लोक कभी हम चर्चा करेंगे, हम वादा करके जाता हूं, कभी हम चर्चा करेंगे. इस वेद है ना, अरुज कृच्छे न परम पदम तथा पतति अधो अनादित जिसमंद. क्या प्रमाण है? ब्रह्मा को काटोगे आप? ब्रह्मा जी को फेंकोगे? क्या करोगे? ब्रह्मा जी बोल रहे हैं, साक्षात ब्रह्मा जी. ये इसीलिए मायावादी ब्रह्म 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 करके ऊपर, फिर ऊपर से गिर जाता है. अरुज कृच्छे न परम पदम तथा पतति अधो अनादित जिष्मत अंग्रयो. भगवान आपका चरण की सेवा को ठुकराया, आपका चरण का सेवा को नित्य नहीं माना, आपका चरण का नित्य सेवा को अपमान किया. That is the only reason for they are, for that reason they are bound to fall down again. तो मायावादी कहाँ है? आओ प्रमाण करो भागवत जी. जो भी है, आप छोटी सी शब्दों में मैं प्रमाण करना चाह, आज टाइम नहीं लेते, बहुत रात हो गया, अब लोगों को सहन करना है, खाना है, हम प्रवचन करते चले तो ठीक नहीं है. जो भी है, आप ध्यान देना इस बात पर, कैवल्य लय के प्रयोजन मतलब ये मायावादी समझा नहीं. कैवल्य लय के प्रयोजन मतलब शरीर आदि ये भाव को लात लगाओ, भगवान का साथ प्रेम का संबंध बनाओ, भगवान का आलिंगन करो, प्रेम करो, चुम्बन करो, भगवान का साथ
प्यार का रास्ता रिश्ता जोड़ लो और एक हो जाओ, ताकि भगवान कहे मैं जो हूं भक्तिपूर्ण तुरी किस्म वही है, मैं जो हूं बामन देव वही है, केशव अधीत बामन रूप जय जगदीश हरे। हम कहां तक बताएं, हम दो श्लोक भागवत जी महापुराण का 12 स्कंध से है, अनादिमध्यो अवसानेशु वैराग्याख्यान संयुतम हरि लीला कथा ब्रातान आनंदित सत्सुरम सर्व वेदांत स्वारम यद ब्रह्मात्मिक लक्षणम वस्तु अद्वितीयम तन्निष्ठम कैवल्यको प्रयोजन। पूरा श्लोक का व्याख्या कभी होगा, ठीक है, आज मेरे को क्षमा करना, जो श्लोक देके शुरुआत किया उसका भी व्याख्या बहुत होनी चाहिए। क्या श्लोक देके शुरुआत किया, अनादि निधनम ब्रह्म, अनादि निधनम ब्रह्म शब्द तथ्यम यदक्षरम है, अनादि निधनम ब्रह्म शब्द तत्व यदक्षरम निवर्तते अर्थभावेन प्रक्रिया जगतो यथ। इसका डिटेल डिस्कशन कभी होगा। वांछा कल्पतरुवश्य के पास सिंधु भवज पतितानं पावन भवैष्णवभ्यो। चलो कोई क्वेश्चन है, अक्सर कोई क्वेश्चन नहीं रहता क्योंकि मैं उत्तर देने का बात कंप्लीट, फिर भी अगर कोई क्वेश्चन है तो बताओ। हाँ हो गया, चलो ओ ए लाइट को ले जाओ। हाँ बोलो, क्वेश्चन करो करो, की क्वेश्चन बोलो, क्वेश्चन बोलो। प्रसाद नहीं नहीं खेले कि होबे, प्रसाद ना खेले मरे जावे। ये कह रहा हूं मैं, जो कोई बोल मरकाय दे त्रिदशपुर आकाश पुष्प, ये श्लोकटा दिए व्याख्या भी एटा प्रबोधन अनुसार से, कोई बोल नरकायते त्रिदशपुर आकाश पुष्पायते दुर्दांतेन्द्रिय काल सर्वपटली प्रख्यात दंष्टायते विधि महंदा दृश्य किटायते विश्वम परुण सखायते जत करुणा कटक्ष वैभवतम तम गौरव मे वस्तुम। एखने जो कैरवल्ल जेटा प्रबोधन सत्य बोलते चेन से मान आलदा, तुम्हें बुझते तुम्हें एटर संगे एक कर फेल। उन्नी जो बोलते चेन एरा मायबादी जो कैवल्य बोले से कैवल्य नरकायते, हमें जो कैवल्य बोल नाम हल भक्ति प्रेम। तुम्हें दूटा के भलो क्वेश्चन करो, আমি খুব খুশি। এটা যদি না বলতাম কোনো লোক তাহলে আমাকে প্রশ্ন করতো, এই যে কৈবল্য নরক আছে এটা হচ্ছে প্রবোধানন্দ মায়াবাদীকে বলতে চেয়েছে। আমি যে কৈবল্য ব্যাখ্যা কৈবল্যই প্রয়োজনম, এটা প্রেম ভক্তি ভালোবাসা, ভগবানকে ভালোবেসে তাকে প্রেম করে একেবারে মিলে যাব, ভগবান আর আমার আলাদা অস্তিত্ব থাকবেন। আমি ভক্ত ভগবানকে ভালোবাসি। তুমি বোকা, কোথায় নেই আমাকে নিয়ে আসো, আমি দেখিয়ে দিচ্ছি। ভগবান শ্রীকৃষ্ণ, ভগবান শ্রীকৃষ্ণ যখন গৌরাঙ্গ রূপ, ভগবান শ্রীকৃষ্ণ যখন ভগবান শ্রীকৃষ্ণ রূপে রয়েছে তখন তো আছে নাকি নেই, আমার কোয়েশ্চেনটা বোঝে না। ভগবান শ্রীকৃষ্ণ যখন কৃষ্ণরূপে এসেছিলেন তখন তো ছিল, গোমাতা সেবা করেননি তিনি। বা ছাড়ো, এবার এবার আসো, এবার যখন গৌরাঙ্গ মহাপ্রভু রূপে উনি এলেন তখন কে নাম দিয়েছিল, গোদ্রুম। গৌরাঙ্গ মহাপ্রভু গো এবং দ্রুম মানে তুলসী বৃক্ষ আদিকে সেবা করেছিলেন, তুমি সেটা জানতে পারোনি, সব সিদ্ধান্ত সব বিচার নাই। এবার গোমাতা সেবা করেছিলেন, দধি দুগ্ধ খেয়েছিলেন গোয়ালার ঘরে, পাঠ করে দেখো চৈতন্য ভাগবত। ও হ, আমি কি বলছি, নবিদা ভক্তির মধ্যে তুমি না গুনতে পারো কিন্তু তুমি গোমাতা সেবাকে বাদ দিতে পারবে না। আমি তোমাকে হাম তুমকো রূপগোস্বামী বাদ কা বিচার জীবগোস্বামী সারে বিচার সে দেখা দেঙ্গে। এখানে লেখা আছে অসত্য অসত্য গো বৃক্ষ, না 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 দু এক জায়গা না, কত প্রমাণ চাই বলো, আমি একটা বই লিখে দেবো তোমাকে, একটা পুরো বই লিখে দেবো তোমাকে গো সেবার ব্যাপারে। কে তোমাকে বলেছে, কে বললো তোমাকে, দেখাও আমায়। তুমি ছাড়ো ওসব, অনেকে বলে সেবা করবে না বলে এসব কথা বলে, গোমাতাকে ভালোবেসে দেখো, গোমাতাকে ভালোবেসে দেখো কি পাও।